हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय ब्लॉग। तो ऐसा हुआ है घटना कि रात में हम लोग आ रहे थे तो टायर पंचर हो गया। तो हमने पंचर में ही गाड़ी चला दी, तो टायर जो है ये वाला ख़राब हो गया है। तो इसको आज अपन चेंज करवाने चलेंगे। इसमें थोड़ा सा ये देखो, पूरा टायर ख़राब हो गया। कोई काम का नहीं है ये, उसको बना आज चेंज करवाएंगे। तो जब तक के लिए वीडियो को आप एंजॉय करें, ठीक है। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल, और वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो थोड़ा सा एक्सीलेटर मार के अपन गाड़ी को कूल स्टार्ट कर दें। तो अपन निकल चुके हैं घर से तो निकल गए। जाना अपन को है टायर वाले की दुकान तक। बस ज़्यादा दूर नहीं है, पास में ही ये दुकान। जब तक आप वीडियो में बने रहें और देखें कि किस प्रकार से अपन टायर बदलवाते हैं और क्या क्या होता है आगे। ये आगे अपना स्कूल। तो आजू बाजू की हरियाली देखें, आजू बाजू मस्त हरियाली है। और वीडियो को थोड़ा लाइक कर दें और चैनल पर बने रहें। फाइनली अपन पहुंच चुके हैं टायर वाले की दुकान। तो टायर मार बदलवाते हैं, फिर मिलते हैं वीडियो में आगे। तब तक के लिए वीडियो में बने रहें, वीडियो को अंत तक देखें। टायर बदलने का काम चालू हो चुका है।
पहले जो ये टायर था वो ट्यूबलेस था, उसको ट्यूब वाला करवा रहे हैं, तो थोड़ा सा समय लग रहा है, तो हमको ट्यूब डालना पड़ रहा है टायर में। तो काम चालू ही है, आप वीडियो पर बने रहें। टायर मार सब बदल चुके हैं, अब अपन निकल चुके हैं घर की ओर। बड़ी देर लगी टायर बदलने में। तो ये आ गई है घर जाने वाली रोड, यहाँ से सीधा जाएंगे तो घर आ जाता है। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।